ईरा ने देखा वहाँ पर बहुत से फूलों के पौधे थे जिनमें सुंदर सुंदर फूल लगे थे। तभी उसे कुछ आवाज़ सुनाई दी। हमें बचा लो, हमें बचा लो। वो आवाज़ सुनकर ईरा डर गई। वो दौड़कर अपने पिता के पास जाने लगी, लेकिन उस आवाज़ में इतना दर्द था कि ईरा उस दिशा में चल दी जहाँ से आवाज़ आ रही थी। वहीं पास ही में ईरा ने देखा कि एक मटकी पड़ी थी। वो मटकी के पास गई तो मटकी हिलने लगी। उसमें से आवाज़ आ रही थी, हमें आज़ाद कर दो, हमें बचा लो। ईरा ने डरते डरते मटकी खोली। उसमें से 2 चिड़िया उड़कर बाहर आ गई। ईरा डर गई, लेकिन उनमें से एक चिड़िया ने ईरा के सामने आकर कहा,